सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल बैंक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले अपकमिंग प्रोडक्ट्स और प्रोडक्ट का रिव्यू के बारे में जानने के लिए। हेलो दोस्तों, तो आप सब कैसे हैं? दोस्तों, आज जो ये वीडियो है मैं आपको इसमें एक ऐसा प्रोडक्ट बताने वाला हूँ जो आपके बहुत ही काम आने वाला है। स्पेशली आपका गर्मी सीज़न में ही ज़्यादा काम आने वाला है। दोस्तों, वो प्रोडक्ट एक्चुअली एक एयर कंडीशनर है और वो जो एयर कंडीशनर वो आप हर सीज़न में यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इसका मतलब ये आपका ऑल वेदर एसी है, पर ये इसका स्पेशलिटी नहीं है। इसका स्पेशलिटी कुछ और है। ऐसे तो आपने मार्केट में सिर्फ देखा होगा स्प्लिट एसी और विंडो एसी। स्प्लिट एसी में भी बहुत मेहनत करना पड़ता है। आपका जो आउटडोर यूनिट है उसके लिए जगह खोजना पड़ता है और विंडो के लिए आपको विंडो में फिर होल करना पड़ता है। पर दोस्तों, ये जो एसी है आपको इसमें से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। मतलब आप इसमें कहीं पे भी रख के आप इसे यूज़ कर सकते हैं। जी दोस्तों, ये मतलब आपका एक पोर्टेबल एयर कंडीशनर है और ये दिखने में आपका एक बजाज का जो एयर कूलर आता है प्लास्टिक का, बिल्कुल उसी का जैसा है। और इसका जो कंप्रेसर है वो है आपका 1 टन का और ये बहुत ही अच्छे ब्रांड ने मैन्युफैक्चर किया हुआ है। उस ब्रांड का नाम है ब्लू स्टार। तो आप सब इस ब्रांड को जानते ही होंगे। तो दोस्तों, अभी आगे के वीडियो में मैं आपको इसका प्राइस, स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स के बारे में बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित जना, आप देख रहे हैं टेक्निकल बैंक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यही आपका ब्लू स्टार का स्मार्ट पोर्टेबल एसी और इस इमेज में आप एसी के साथ साथ रिमोट का भी इमेज देख लीजिए। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसका आप साइज़ देख लीजिए। ये बिल्कुल ही प्लास्टिक कूलर जितना ही साइज़ है और यहाँ ऊपर में आप जो ग्रे कलर का प्लेट देख रहे हैं, ये आप जब एसी ऑन करेंगे ऊपर खुलता है और उसी में से आपका हवा आता है। तो दोस्तों, अभी आप इसका डायमेंशन देख लीजिए। तो इसका जो लेंथ है वो है आपका 47 सेंटीमीटर और इसका जो ब्रेथ यानी थिकनेस वो है आपका 40 सेंटीमीटर और इसका जो हाइट है वो है आपका 76 सेंटीमीटर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये जो एसी है ये आपका ऑल वेदर एसी है। तो इसके लिए इसका कुछ मोड्स है, तो उसके बारे में मैं अभी आगे के वीडियो में आपको बताऊँगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, इसमें आपको 4 मोड दिए गए हैं। तो पहला जो मोड है वो है आपका कूल मोड और दूसरा पे आता है हीट मोड, तीसरा पे है आपका स्लीप मोड और सबसे आखिरी है ड्राई मोड। तो अभी मैं आपको एक एक करके सभी मोड्स के बारे में बता दूंगा। तो दोस्तों, पहले हम अपना कूल मोड के बारे में जान लेते हैं। इसके लिए आपको इतना बताना नहीं पड़ेगा क्योंकि आप जानते होंगे कि एसी का जो फीचर है वो है कूलिंग करना। और कोई कोई एसी में हीट मोड रहता है जो कि आपका गर्मी सीजन में काम आता है। तो पहले हम अपना कूल मोड के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, इस कूल मोड का जब आप ऑन करेंगे तो इसमें से ठंडा हवा यानी कि कोल्ड एयर आना चालू हो जाएगा, जिससे कि आपका रूम जल्दी ठंडा हो जाए। तो अभी मैं आपको हीट मोड के बारे में बता दूंगा। तो हीट मोड जो है दोस्तों, ये आपको स्पेशली विंटर सीजन में ही काम आने वाला है। इससे क्या होगा, आप जैसे जानते होंगे कि ठंड को कम करने के लिए रूम हीटर सभी लोग यूज़ करते हैं। पर दोस्तों, रूम हीटर में क्या होता है कि आपका रूम तो हीट हो जाता है पर इसमें जो आपका ऑक्सीजन का लेवल है वो कम हो जाता है, यानी कि ऑक्सीजन घट जाता है, जिससे कि आपको सांस लेने में प्रॉब्लम आता है, जिससे आपका हेल्थ या सेहत अफेक्ट होता है। पर दोस्तों, इस एसी का ये खास बात है कि ये आपका रूम को हीट कर देगा पर आपका ऑक्सीजन लेवल बनाए रखता है या बढ़ा देता है, क्योंकि इसमें जो है आपका ऑक्सीजन प्यूरीफायर लगा है। तो इससे क्या होता है, आपको सांस लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, जिससे आपका हेल्थ एकदम ठीक रहेगा। तो दोस्तों, अब हम जान लेते हैं स्लीप मोड के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे, विंडो एसी या स्प्लिट एसी में आप रात को जब एसी ऑन करके सो जाते हैं, फिर रात को कुछ देर बाद आपको ठंड लगने लगती है, तो आप क्या करते हैं, उठ के बंद कर दें। पर दोस्तों, इसमें जो आपको स्लीप मोड दिया गया है, वो जब स्लीप मोड आप ऑन कर देंगे तो क्या होगा, ये एसी एनर्जी कम यूज़ करेगी, जिससे आपका इलेक्ट्रिक बिल तो कम आएगा, साथ साथ आपका नींद भी अच्छे से पूरी हो पाएगी। क्योंकि इसका जो स्लीप मोड है वो आपका जो कूलिंग का लेवल है वो नॉर्मल बनाए रखेगा। पर जैसे ही इसको लगेगा कि ये रूम कूल हो गया है तो ये अपना कंप्रेसर बंद कर देता है, तो इससे आपका एनर्जी सेव होता है। तो दोस्तों, अभी हम जान लेते हैं ड्राई मोड के बारे में। दोस्तों, ड्राई मोड का जो यूज़ है वो आपको स्पेशली रेनी सीजन यानी कि बारिश सीजन में ज़्यादा यूज़ होने वाला है, क्योंकि आपको पता होगा कि बारिश के टाइम पे आपका रूम का जो ह्यूमिडिटी लेवल है वो हाई हो जाता है। पर आप इस एसी का ड्राई मोड ऑन करके आपका जो रूम का ह्यूमिडिटी लेवल है पूरा लो कर सकते हैं।
तो इसका ये बात मुझे बहुत ही खास लगा, तो इसी के लिए ये आपका ऑल वेदर एसी है। तो दोस्तों अभी मैं आपको बता दूंगा कि आप इसे यूज़ कैसे करेंगे। तो दोस्तों आपको तो एसी का यूजिंग का बारे में पता होगा, पर आप कोई भी एसी यूज़ करने से पहले आप सोचते हैं कि कौन सा जगह में फिट करने से आपका कूलिंग जो है अच्छा होगा। और फिर आप जगह रेडी करने के बाद आप एक मैकेनिक को बुलाते हैं जो आपका आउटडोर यूनिट जैसे कि आपका स्प्लिट एसी में होता है उसे फिट करने का भी जगह डिसाइड करते हैं। और अगर आपका विंडो एसी है, वो क्या होता है, आपका विंडो को कट करके ऐसा जगह बनाना पड़ता है। और दोस्तों इस एसी में बिल्कुल ये सब प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये आपका पोर्टेबल एसी है। और ये इसलिए पोर्टेबल है क्योंकि इसमें आपको विंडो या स्प्लिट एसी जैसा कोई भी अरेंजमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसा कि आप अभी पिक्चर में देख रहे होंगे, यहाँ पे आपको नीचे एक आउटलेट दिया गया है रेक्टेंगल शेप में। तो वहाँ पे क्या होगा, आपको जो आउटलेट पाइप दिया गया होगा वहाँ पे आपको उसको लगाना है। तो आपको लग रहा होगा कि इस पाइप से आपका कंडेंसर का पानी बाहर निकलेगा, पर इसका पाइप का ये काम है कि आपका जो हॉट एयर है यानी गर्म हवा वो रिलीज़ करेगा हवा में। और दोस्तों जैसा कि आपने स्प्लिट और विंडो एसी में देखा होगा, स्प्लिट एसी में आपका पानी निकलने के लिए आपको एक दीवार में होल करके फिर उसमें से पाइप निकाल के बाहर तरफ करना पड़ता है, जिससे कि आपका पानी बाहर में गिर सके। और विंडो एसी में क्या होता है, नीचे का जो ट्रे है वहाँ पे आपका कलेक्ट होकर फिर गिरता है। पर दोस्तों इसका एक ख़ास फीचर ये है कि इस एसी का नीचे आपको एक वाटर ट्रे दिया गया है जिसमें इसका कंडेंसर का पानी कलेक्ट होगा। और जैसे ही वो उसका जो वाटर ट्रे फुल हो जाएगा, आपको अलार्म के साथ ये नोटिफाई कर देगा कि आपका वाटर ट्रे फुल हो चुका है और आप उसे जाके खाली कर दीजिए। और दोस्तों इसे इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है, ये खुद आप कर सकते हैं, आपको इसके लिए कोई मैकेनिक का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। दोस्तों बस आपको ये करना है कि अगर आपका स्लाइडिंग विंडो है तो वो बहुत ही अच्छा है, और अगर आपका विंडो में ग्रिल लगा है तो बस आपको क्या करना है कि 15x30 सेंटीमीटर का एक रेक्टेंगल शेप में होल करना है। और ये दोस्तों जो मैं अभी बताऊंगा आपको स्लाइडिंग विंडो और आपका विंडो में अगर ग्रिल लगा है दोनों के लिए करना है। आपको इसमें 2 फोम सील मिला होगा, तो उसको क्या करना है, आपको वही रेक्टेंगल जो शेप में आप काटे होंगे वही शेप में आपको लगाना है। और फिर आपको इसके साथ एक छोटा सा एग्जॉस्ट किट दिया गया होगा, जिसमें आपको वो जो मैंने बताया था आपका जो एग्जॉस्ट पाइप है वहाँ पे आपको लगाना है। और दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि एसी जब रन होता है उसका जो एयर फिल्टर होता है वो जाम हो जाता है, जिसको आप ही को साफ़ करना पड़ता है। तो इस एसी में आपको साफ़ करने के लिए आप पीछे में एक ग्रिल टाइप का देख रहे होंगे जो बड़ा स्क्वायर शेप में है, तो उस ग्रिल को हटा के आपका जो एयर फिल्टर है रनिंग टाइप वाटर का नीचे उसे धो के फिर सुखा के वापस से लगा दीजिए। दोस्तों इसका और एक अच्छा वजह है कि इस एसी का नीचे आपको व्हील्स मिलते हैं, तो जिससे आपको एसी को कहीं पर भी शिफ्ट करने में आसानी होगा। और दोस्तों आप अगर आउटडोर में भी चाहे तो इस एसी को यूज़ कर सकते हैं, बस आपको उसका जो एग्जॉस्ट पाइप है उसे हटाना है। तो अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा जिसमें इसका पूरा फंक्शनिंग है, तो आप उसे देख कर समझ जाएंगे। तो दोस्तों इसका प्राइस के बारे में भी उस वीडियो के बाद ही बताऊंगा, तो ठीक है वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। Introducing the energy efficient heat and cold portable air conditioner by Blue Star. This product is the answer to all your weather woes. The Blue Star portable air conditioner acts as a cooler, heater, humidifier and dehumidifier, providing you the comfort throughout the year. Thanks to its caster wheels that enables easy mobility, it is perfectly suitable to go with you wherever you go despite the varying weather conditions and can be used without attaching it to the wall. You can use this portable AC in outdoor settings as well without installing the exhaust hose. What's more, it requires no additional assistance in case you need to install this product in your house. Here's how you can do it yourself using the window slider kit. This kit can be used for either horizontal or vertical sliding windows. Cut the foam seal according to the length of the bottom sill or side ledge of your window frame. Remove the adhesive sill and fix it. Adjust the window sliding kit as per the length of the bottom sill or side ledge of the window and secure it on top of the foam seal. Stick another layer of foam seal on the other side of the secured window kit and then close the sliding sash against the kit. Attach the window adapter onto the exhaust hose using the anti-clockwise motion.
attach the second adapter on the other end of the exhaust hose similarly. Then, secure this end on the exhaust opening at the back of the machine by sliding it from the top. Take the window adapter and attach it to the opening in the window kit. Once this is done, you can plug the air conditioner to a power source and switch it on. You can choose the cool mode that will cool down as well as dehumidify the room. In winters, you can choose the heat mode to stay warm. This also acts as a humidifier to prevent suffocation, unlike other heaters that burn up the oxygen. Dry mode is useful especially during the monsoon when the room feels humid and clumsy. This feature helps to remove the moisture from the air rapidly. Put it on sleep mode to save energy and avoid overcooling at night by allowing the air conditioner to adjust the temperature according to the dipping temperature at night. This enables peaceful sleep by avoiding your room from cooling too much. You can increase or decrease the fan speed accordingly. Operating time can be controlled with different preset time options, 24 programmable hours to give an uninterrupted optimum cooling as per your desired time limit. Using the shortcut button, you can set a desired setting as per the current fan speed, temperature and operation mode. This product also has a memory feature that makes sure you get the same setting you are currently on when it switches on back after an unpredictable power cut. Put the drain pipe into the drain outlet to drain the condensing water. Use bucket to collect the water without any seepage. Or you can drain the condensing water out when the drain alarm is indicated on the PCB panel. Then follow the previous steps to drain it completely and restart the air conditioner. Clean your filters regularly, especially when you feel the AC isn't cooling enough over time. This facilitates clean air, faster cooling and long life. Air dry the filter and then reattach it. If you are unable to turn the AC on or off using the power button and the display panel reads P1, drain the water in the bottom tray and restart. Enjoy all the seasons now with the Blue Star hot and cold portable air conditioner. तो दोस्तों, अभी मैं आपको इसका प्राइस के बारे में बताता हूँ। इसका जो प्राइस है वो है आपका 27,000 और इसका मार्केट स्टेटस के बारे में अभी बता नहीं सकता क्योंकि मुझे पता नहीं है, पर मैं इतना जानता हूँ कि ये जो फ्लिपकार्ट पे है आपका सेल पे तौर पे आ रही है। तो अगर आप इस सामान का ऑर्डर करना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, आप वहाँ से जाके ये सामान ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारे इस ब्लू स्टार के स्मार्ट पोर्टेबल एयर कंडीशनर के बारे में। और अगर आप ऐसे ही और भी प्रोडक्ट्स के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पे।